नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं कि ये बजाज कंपनी का मिक्सर है। तो इसको खोला जा रहा है और हम लोग चेक करेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है, क्यों नहीं चल रहा है। लाइट दिए हैं तो लाइट भी नहीं जला है, कुछ रिस्पॉन्स ही नहीं आया है। तो हम लोग चेक करते हैं इसमें प्रॉब्लम है क्या। तो चलिए, आप लोगों को इस वीडियो में इस मिक्सर को हम सही करके दिखलाएंगे और जो भी फॉल्ट होगा उसके बारे में मैं बतलाऊँगा और कैसे सही किया जाता है वो भी आपको जानने और देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिए। चलिए, मैं खोल के दिखाता हूँ। खोला हुई है। तो चलिए, हमारा ओपन हो गया है और अंदर आप लोग देख ही सकते हैं जो चीज़ें हैं। चलिए, मैं इसको फटाफट चेक करता हूँ। सबसे पहले हम लोग मेन स्लिट चेक करेंगे, सप्लाई इसमें जा रही है कि नहीं जा रही है, कहाँ जा रही है, क्यों नहीं चल रहा है। अंदर सब कुछ अभी दिखाई दे रहा है, झाला वाला लगा है। चलिए, मैं इसको साफ करके दिखाता हूँ फिर। तो दोस्तों चलिए देखिए, मैं सबसे पहले मेन स्लिट हम लोग चेक करेंगे। मेन स्लिट चेक करने का बिल्कुल आसान तरीका क्या होगा, तो हाँ, निकाल दीजिए उसको, ठीक है। और यहाँ से इसका मेन स्लिट निकाल लिया जाए। निकालिए। कभी भी दोस्तों थिम्बल होता है, थिम्बल के पास लाक होता है, यहाँ पे ऐसे दबा के निकालना होता है। आप ऐसे खींचेंगे तो कभी नहीं निकलेगा। थिम्बल में कभी भी आप ऐसे खींचेंगे तो कभी भी नहीं निकलेगा। मैं लाक दिखाने की आपको कोशिश करूँगा, आज बतला देता हूँ। अभी देखिए, ये थिम्बल है, इस पर ये थिम्बल है आपका, देखिए। और इसमें एक बहुत छोटा सा ये लाक है, देखिए यहाँ पे, ये ऐसे आगे निकला हुआ है। जैसे इसको हम दाबेंगे तभी निकलेगा। उस तरफ कितना भी आप जोर लगा खींचेंगे थिम्बल टूट जाएगा, लेकिन निकलेगा ही नहीं। चलिए, निकल गया। दोनों आपस में सटा दीजिए दोनों, उसके बाद चेक किया जाए। ये दोनों थिम्बल आपस में जुड़ गए हैं, फेस और न्यूट्रल, ठीक है। और ये रहा इसका मेन सप्लाई लीड, इसको हम लगाते हैं इधर, अभी बताएगा। देखिए, बल्ब जल गया और ये फेस न्यूट्रल जा रहा है, आपस में लड़ गया। इसका मतलब हमारा जो ये केबल है ये बिल्कुल सही है, ये मेन स्लिट हमारा सही है, बिल्कुल आसान तरीके में। हटाइए। बाकी आगे ये देखते हैं, ओवरलोड को चेक करेंगे हम। ओवरलोड चेक करिए, है ये देखिए लग गया, हाँ। और ओवरलोड को हम चेक करके देखते हैं क्या प्रॉब्लम आता है, ओवरलोड सही है या नहीं है। बिल्कुल लाइट जल गई, देखिए ओवरलोड चेक हो रहा है, लाइट जल जा रहा है, यानी ओवरलोड भी हमारा सही है। हटा दीजिए। बाकी मोटर खोल के अंदर देखते हैं क्या फॉल्ट है। बिल्कुल नॉर्मल फॉल्ट है दोस्तों। देखिए, ये क्या हुआ है कि अभी यहाँ पे तार टूटा हुआ है, तो हम इस तार को ज्वाइंट करेंगे, निकला हुआ है। इसको ज्वाइंट करने के बाद मैं फिर चेक करूँगा मिक्सर को चला के प्रॉब्लम क्या आती है। तो ये हमको लग रहा है यहीं पे होगा, यहीं पे होगा। इसको यहाँ पर लगा दिए। और कहाँ गया मेन सप्लाई वाला, लगाइए, कहाँ पर था। हाँ, मेन सप्लाई वाला हमारा जुड़ रहा है। ओवरलोड वाला लगा के उसके बाद सप्लाई में इसको डालिए, ठीक है, ठीक है। ओवरलोड लग गया। और चलिए हम इसको सप्लाई लगा कर चेक करते हैं। चुके हो गया है। चलिए, मैं सप्लाई में लगाता हूँ। बिल्कुल लग गया और ऑन दिखा रहा है मोटर। तो दोस्तों, इसमें क्या प्रॉब्लम है कि सब कुछ चल रहा है। जो ये स्विच है, मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया। देखिए, जो स्विच है वो नीचे हो रहा है, जब बंद है तो तीसरे नंबर पर आ रहा है। तो हम इस स्विच को निकाल के और इसको सीधा लगाने की मैं कोशिश करूँगा। ये जो स्विच है उल्टा है, मैं इसको सीधा कर देता हूँ पहले। तो दोस्तों, इसमें जानते हैं क्या फॉल्ट है। ये ऊपर से नहीं बल्कि अंदर से ही उल्टा कस दिया गया। तो चलिए, अब मैं यहाँ से ऑन करता हूँ। अगर यदि हमारा मोटर सही होगा तो बल्ब जल जाएगा, ठीक है। देखिए, मोटर जल गया। फर्स्ट नंबर पर चल रहा है, सेकेंड नंबर पर चल रहा है, थर्ड नंबर पर चल रहा है, ठीक है। देखिए, तीसरा नंबर पर लाइट कुछ और है, कुछ और है, कुछ और है, ठीक है। चलिए, मैं इसको डायरेक्ट इसी पे 220 वोल्ट डायरेक्ट दे देता हूँ। 220 वोल्ट के लिए हम सप्लाई दे दिए हैं, ऑन कर दिए हैं और यहाँ से ऑन करते हैं। देखिए, मोटर में कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल चल रहा है। तो दोस्तों, आप लोग देखें, नॉर्मल बिल्कुल फॉल्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी था बस एक वायर इसका टूट गया था, सॉरी छूट गया था, उसी की वजह से था। बिल्कुल हमारा मोटर मिक्सर सही है और मिक्सर को हम कस के और दे देंगे, ठीक है।